ताकि फिर कभी अगर कोई हमारे को अपनी पहचान के बारे में पूछे, अपने पिता के नाम के बारे में पूछे, तो सिर्फ हमारा अपना नाम कहना ही काफी है। कहाँ चली गई थी तुम मुझे छोड़कर? और ऐसे कैसे जा सकती हो तुम? ढूंढ रहा था तुम्हें। और अच्छा है तुम खुद ही वापस आ गई। वापस आई हो, लेकिन एक मकसद से। वेद साहब को याद है जब मैं खरेज से मुंबई पढ़ने आना चाहती थी, तब मायरी मान ना रही थी। उस वक्त आपने मारे को वो कॉलेज का फार्म ला कर दिया था। तुम्हारे कॉलेज का एप्लीकेशन फॉर्म है। आप मारे को उस कबड्डी मैच तक लेकर गए थे। आपने नानोसा को भी मनाया। मैंने सरू की आंखों में पढ़ाई और जिंदगी में आगे बढ़ने का वो जुनून देखा है जो मैंने बहुत से लोगों की आंखों में नहीं देखा। अन्ना जी, अगर आपका मन बदले या आपको किसी भी तरह की मदद की जरूरत हो, मुझ पर विश्वास करें और मुझे जरूर बताएं। क्यों? सिर्फ इसीलिए ताकि मैं अठे मुंबई आकर अपना सपना पूरा कर सकूं। वेद से एक बीवी बनकर, बहू बनकर मैं उस खरीस वाले सरू को ही भूल गई थी। लेकिन आज किसी ने मारे को उससे फिर मिलवा दिया, मारे को अपना सपना याद दिलाया, जिसके लिए मैं अठे शहर आई थी। रिश्तों की बाजी तो हार गई हूं मैं, लेकिन अब अपने सपने पूरे करने की जंग ना हार सकूं। सरू, मैं तो हमेशा जानू हूं, आपने हर कदम पर हमारा साथ दिया है, लेकिन मेरे से एक विनती है, अब से आप अपने कदम पीछे ले लीजिए। हमारे को हमारे सपने पूरे करने की, हमारी अपनी पहचान बनाने की लड़ाई खुद लड़ने दीजिए। ताकि फिर कभी अगर कोई हमारे को अपनी पहचान के बारे में पूछे, अपने पिता के नाम के बारे में पूछे, तो सिर्फ हमारा अपना नाम कहना ही काफी है। इसलिए वेद साहब, हमारे को ये लड़ाई खुद लड़ने दीजिए। चलती हूँ। सरू, आज भी हमेशा की तरह 100% सही हो सरू। तुम्हारे वेद साहब को तुम पे बहुत गर्व है। जाओ सरू, जाओ, लड़ो अपनी पहचान की जंग। और मुझे पूरा भरोसा है सरू कि तुम उसमें कमाल जरूर करके दिखाओगे। माफ करना सरू, मैं तुम्हारे आसपास के सारे लोग बहुत सेल्फिश हो गए थे। माँ और मेरे रिश्ते के बीच में तुम पिसती चली गई और हमने किसी ने भी इस बारे में सोचा ही नहीं। तुम्हारी ख्वाहिशों का क्या, तुम्हारी मर्जी, तुम्हारे फैसले, तुम्हारी खुशी। इसीलिए जाओ, अपने भविष्य, अपने सपनों पर, अपनी पहचान पर काम करो, फोकस करो। और याद रखना, तुम्हारे वेद साहब ने सरू के पीछे हमेशा खड़े रहेंगे। कमजोरी बनकर नहीं, तुम्हारी ताकत बनकर।